Hello friends, welcome to Sanath EasyMind Tutorials. Friends, the queries you had regarding the ICCR Tier 2 examination, okay, the admit card has been released today itself. Okay, the students or the candidates who have received the mail intimation in their registered mail ID, okay, like this you will get the mail. Here it will be written from ICCR DL, okay. And dear candidate, your examination is scheduled on 10th December 2020 and admit card for the examination is made available on this link. Okay. And the request for change of venue will be accepted till 22nd November only, subject to availability. Okay. So here the candidates who have received such type of intimation in the mail, in my opinion, I think they are only being selected. Okay. For the skill test. The candidates who had queries and problems regarding that, they are unable to open the admit card link. Okay. So for them, I want to say that you kindly wait for some more hours. Okay. It might be that they might be uploading or they might be doing you the email. Okay. But in my opinion, as tomorrow is the last date for change of venue, till now all the candidates who are selected, they would have received the mail. Okay. Like this. So here I will explain you the process of downloading the admit card. See here, if you get this mail, okay, then you have to click on this link, ICCR2019.onlineregistrationform.org. okay, here you have to click. When you click on this link, then you will be redirected to such a interface. Here you have to click on the registered candidate tab. After that, you will be redirected to this page, and here you have to provide your ICCR registration number, application registration, followed by ICCR, then your password. Okay. After that, password you can get from the mail ID. Okay. When at the time when you have registered, then you will be redirected to this page. Here you will see your home page. Then you have to click on the dashboard tab in the right side top. You can see dashboard tab, and there, after clicking on there, you will get to come to this page. Here you will get the status, application form submitted, and this type of interface will come where all your details will come, and in the top you will see in the middle of the screen, click here to download your admit card one. Okay, this type of link will come. The candidates who are getting this type of link, okay, you, if you have not received the email, then at least you try to log in. Okay, log in by going to this page. By going to this page, you try to log in. I have in the description of my previous video, which I have put regarding the details of the examinations for the tier 2, there I have given the link of this page. Okay, you go here and log in. Then if you get such type of interface, click here to download your admit card one new, then you think your admit card is generated. Okay. And regarding the students who had query of requesting for changing the venue, okay, for them I want to say that no such link has been generated till now in the website, official website, and here you can see it is written in the top, ICCRTL no reply @onlineregistrationform.org. okay, so here you cannot reply to this mail, so it is better you reply to this mail. Okay, you reply to this mail. Go to the official website, and in the first, very beginning first page, you will see emergency contact number. Here you can contact, or in the grievance email, grievance.iccr@gmail.com. Here you put your mail, mention your registration number, roll number, the post you have applied for, and then write the request for changing your examination city. Okay. After that, you can also mention if somebody has forgotten his or her language for the skill test, he or she can mention that. Okay. अब यही सारी बातें हम हिंदी में कर लेते हैं दोस्तों, ठीक है? देखिए, यही पता चल रहा है ICCR को जो एडमिट कार्ड है, जो लोग भी डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं दोस्तों, उनके लिए इन्फॉर्मेशन है, और कैसे डाउनलोड करना है वो मैं बताऊंगा. देखिए, जिन लोगों का भी सिलेक्शन हुआ है, मेरे मुताबिक उन लोगों को एक मेल मिला होगा. ऐसे मेल मिला होगा ICCR DL के तरफ से, डियर कैंडिडेट, आपका एग्जामिनेशन शेड्यूल्ड हो चुका है 10 दिसंबर, और ये आपको लिंक मिला होगा, ठीक है? और कल तक आपका डेट है जब आप अपना रिक्वेस्ट कर सकते हैं वेन्यू चेंज के लिए, एग्जामिनेशन सेंटर चेंज करने के लिए, ओपिनियन से. लेकिन मुझे यही लग रहा है कि वो लोग ने अपडेट, शायद वो लोग अपडेट कर सकते हैं, थोड़े देर के बाद मेल दे सकते हैं. लेकिन अगर आना चाहिए तो अब तक आ ही जाएगा. लेकिन फिर भी दोस्तों, मैं जिन लोगों का मेल नहीं आया है, मैं उनको यही बोलूंगा, ठीक है? पहले तो जिन लोगों का मेल आया है, देखिए, आप लोग जैसे ही इस लिंक पर क्लिक करेंगे, इसके बाद आपका, देखिए, ये पेज खुल जाएगा, ठीक है? ये पेज खुल जाएगा. इस पेज में आपका, देखिए,
ऐसा खुल जाएगा और यहाँ पे आपको रजिस्टर्ड कैंडिडेट, यहाँ पे आपको जाना है रजिस्टर्ड कैंडिडेट पे जाके लॉग इन करना है, ठीक है। लॉग इन करने के बाद आपका उसमें क्लिक करने के बाद ई वाला पेज खुलेगा और यहाँ पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन आईडी ICCR, उसके बाद एक नंबर होगा आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, और यहाँ पे पासवर्ड देना है, ठीक है। जिन लोगों का दोस्तों अभी तक मेल नहीं रिसीव हुआ है वो लोग क्या करना, मैंने इससे पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने स्किल टेस्ट का जो भी इंस्ट्रक्शन है, इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन सब बताया था मैंने, ओके। तो उसका लिंक वहां उस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, इसके नीचे भी मैं डाल दूंगा जहां से आप डायरेक्टली ये पेज खोल सकते हैं, ठीक है। और ये पेज जब आप खुल जाएगा तो यहाँ पे आप लोग क्या करना, अपना यूजर आईडी और पासवर्ड देके लॉग इन कर लेना, ठीक है। लॉग इन करने के बाद देखिए आपका ये पेज खुल जाएगा, नहीं लॉग इन करने के बाद ये नहीं, ये वाला पेज खुलेगा, देखिए पहले ये पेज खुलेगा, इसके बाद यहाँ पे होम लिखा हुआ है, आप डैशबोर्ड पे क्लिक करना, ठीक है। डैशबोर्ड पे जैसे ही आप लोग क्लिक करोगे तो आपको ऐसा कुछ इंटरफेस मिलेगा जहाँ पे आपको अपना डिटेल्स मिल जाएगा, और यहाँ पे देखिए बीच में आपको दिखेगा क्लिक हियर टू डाउनलोड योर एडमिट कार्ड वन न्यू, यही जहाँ जिसको दिखेगा, ठीक है, ये आपका दिखना चाहिए। अगर ये आपका दिख रहा है ना तो इसका मतलब समझिए आपको मेल आया हो या ना आया हो, लेकिन ये आपका अगर दिख रहा है तो आपका एडमिट कार्ड जनरेट हो चुका है स्किल टेस्ट के लिए, ठीक है। इसके बाद आप लोग जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे तो एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। अब बात आया देखिए जिन लोगों का डाउट है कि कैसे रिक्वेस्ट दें हम एडमिट कार्ड, मतलब एग्जामिनेशन सेंटर चेंज करने के लिए, देखिए अभी तक तो कोई लिंक ऑफिशियल वेबसाइट में नहीं जनरेट हुआ है, इसके लिए मैं बहुत ढूंढ चुका हूं दोस्तों और कॉन्टैक्ट भी कर चुका हूं, लेकिन वो लोग रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हैं। तो और जो मेल ये था जिस जिनका भी मेल में आया है, मेल में यहाँ पे देखिए ऊपर लिखा हुआ है नो रिप्लाई, तो इस मेल पर आप लोग रिप्लाई करेंगे तो वो कोई काम नहीं करेगा, ठीक है। तो आप लोग को क्या करना है, ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है और वहां पर जाके पहले ही पेज में आपको ये दिख जाएगा इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर, यहाँ पे आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, शाम 6 बजे से पहले आज कर लीजिए वरना मंडे के दिन करना। और अभी आप तुरंत ये जो ग्रीवेंस ईमेल दिख रहा है ना, grievance.iccr@gmail.com, यहाँ पे जाकर आप लोग क्या करना, मेल कर दीजिए उनको और वहां पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर, किस पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया है, ठीक है। और दोस्तों फिर उसके बाद आप लोग रिक्वेस्ट दे दीजिए कि हमारा एग्जामिनेशन सेंटर यहाँ पे चेंज कर दिया जाए, ठीक है। आप लोग लिख दीजिए, और जिन जिनका डाउट है कि LDC स्टेनोग्राफर और सीनियर स्टेनोग्राफर के लिए, जो लोगों को अभी डाउट है लैंग्वेज कौन सा उन्होंने सिलेक्ट किया है टाइपिंग के लिए, तो आप लोग वहां पे भी मेंशन कर दीजिए, प्लीज हमें बता दीजिए कि हमारा लैंग्वेज क्या है, ऑप्टेड लैंग्वेज क्या है, ठीक है। तो ये भी आप पूछ सकते हैं, ओके दोस्तों। मैं आशा करता हूँ सभी को समझ में आ गया होगा, और अपने दोस्तों को, परिजनों को जो भी इस दुविधा में है कि एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करें, क्या करें, तो मैं आशा करता हूँ आपको क्लियर हो गया होगा। ये वीडियो सबसे ज्यादा शेयर कर दीजिए सभी दोस्तों को ताकि सभी का हेल्प हो सके दोस्तों, ओके। और कोई भी अपडेट मेरे को मिलता है इसके रिगार्डिंग, मतलब कैसे एग्जामिनेशन वेन्यू चेंज करना है, तो मैं तुरंत आपको बताऊंगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर दीजिए। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।